नमस्कार मी एक्सप्रेस टीव्ही न्यूज मध्ये आपले स्वागत सामाजिक सांस्कृतिक शैक्षणिक व गुन्हेगारी जगातील काही घडामोडी तर प्रथम पाहूया शहरातील महत्वाच्या ठळक घडामोडी मिळजे लोडा हेवन तसेच पलावा शहराजवळ साई सिटी भव्य गृह प्रकल्प उभारण्यात असलेल्या ठिकाणी भव्य श्री जगन्नाथ मंदिर उभारण्यात येणार आहे मंदिराच्या भव्य तयारीसाठी साई डायरेक्टर श्री संतोष दीक्षित व श्री विरेंद्र सिंह हो। भगवान जगन्नाथ मंदिरासाठी जागा उपलब्ध करून दिल्याने ओडिया समाजातील भाविकांमध्ये आनंदाचे वातावरण पसरले आहे सदर ठिकाणी आता छोटे मंदिर असून त्यात भगवान जगन्नाथ यांचे वास्तव्य आहे त्या ठिकाणी मागील दोन तीन वर्षापासून छोटे मोठे उत्सव होत असतात काही दिवसांतच या ठिकाणी एक एक भव्य भव्य दिव्य मंदिर उभारले जाणार असून महाराष्ट्र राज्यात एक मंदिरामध्ये एकमेव असे हे भगवान जगन्नाथाच्या मंदिराचे स्थान असणार आहे यावर्षी भगवान जगन्नाथ हरगुंडीचा मंदिर येथील नऊ दिवस आपल्या स्थानापासून दरवर्षीप्रमाणे सत्तावीस जून ते पाच जुलै दोन हजार पर्यंत त्यांच्या मावशीच्या घरी जात आहेत आणि पुन्हा त्याच जल्लोषपूर्ण वातावरणात पुन्हा आपल्या निवासात पाच जुलै रोजी सिटीच्या प्रांगणात असलेल्या मंदिरात आगमन होणार आहे आजच्या वातावरणात सिटीचे डायरेक्टर संतोष दीक्षित वीरेंद्र सिंग जगन्नाथ मंदिर कल्चरल चॅरिटेबल ट्रस्टचे विश्वस्त एस एम गौडा यांनी भक्तगणांना व यात्रेत सामील झालेल्या असंख्य नागरिकांना शुभेच्छा दिल्या संकल्पना आहे भगवान जगन्नाथ रात यात्रेत सामील झालेल्या समस्त भविकांना मी संतोष काशीनाथ दीक्षित सायन्स सिटी परिवार यांच्याकडून मनपूर्वक शुभेच्छा भगवान जगन्नाथ आपल्या सर्व मनोकामना पूर्ण करून आपले आरोग्य निरोगी आणि आनंदी राहील अशी सुद्धा मी प्रार्थना करतो जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जगन्नाथ रथ यात्रा सायन्स सिटी से द्वितीय वर्ष आहे दुसरा साथ आहे इस रथ यात्रा का एक उद्देश आहे सिर्फ मतलब कैसा है ना धार्मिक जो रथ यात्रा है इसे लोगों को जोड़ना लोगों लोगों के बीच में प्रेम भाव जोड़ना एकत्र करना और एक धार्मिक जो यात्रा है इसमें लोग एकत्रित हो लोग जुड़े और एक दूसरे से जो अच्छा व्यवहार रखे अच्छा विचार रखे ये हमारा उद्देश्य है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े और एक दूसरे के नजदीक आए और लोगों के बीच में अच्छी सद्भावना पैदा हो ये हमारा आज किस प्रकार का प्रोग्राम है जो कि भगवान अपने मौसी की घर जा ऐसी हैं जो संतोष है, है वो किस उसके बारे में विस्तृत बताइए सर साई सिटी से यहाँ से रथ यात्रा स्टार्ट होगी यहाँ से हाईवे से होते हुए लोड़ा हाईवे से होते हुए कासर जो में वहाँ पे पंडाल बना गया पूरी व्यवस्था की गई है और वहाँ पे जो भगवान है भगवान पहुँचेंगे मेरा नाम है चुच्चोणी गौड़ मैं उड़ीसा का जन्म है मेरा कर्ममय मार्च है मार्च में हमारा मार्ष जगन्नाथ जी को लाने का बहुत सपना था जगन्नाथ जी प्रकट हुए दो साल हो गया साइंस सिटी में बिल्डर ने जगह दी है वो जगह में ला कि जगन्नाथ जी बैठे हैं हमारा परंपरा जगन्नाथ कोई ये नहीं है जगन्नाथ वर्ल्ड में विख्यात है वर्ल्ड का अंदर जगन्नाथ जी का आज रथ यात्रा सब जगह निकाला है वो हिसाब से हमारा भक्त लोग भी बहुत जुड़ा हुआ है और ये हमारा संकल्प है कि महाराष्ट्र में बड़ा मंदिर बनाने के लिए हमारा सबको इधर का एम पी एम जो लोग है सब लोग का इरादा है कि इधर मार्च में जगन्नाथ जी का यही जगह पे बड़ा मंदिर बनाएगा हमारे जो वीरेंद्र सिंह और संतोष दीक्षित से बिल्डर है वो इतना दिल से जगह दिया है वो, वो उनके लिए कोई बोलने के लिए हमारे पास कोई ये नहीं है भले जितना है छोटा है बड़ा है जगह दिया है जगन्नाथ जी को हमें उड़ीसा में ला गया है स्थापन किया है और जो रथ यात्रा है ये परंपरा वो कितना सालों से हम भी पंद्रह सौ पंद्रह सौ का दो दो हजार पच्चीस सौ साल कभी से वो हमको भी उतना मालूम नहीं है मगर जगन्नाथ जी पूरा विश्व में विख्यात है आज का दिन सब जगह विकास रथ यात्रा निकाला हुआ है हम भी सोचा कि इसमें करने के लिए दो साल हो गया हमारे सेकेंड ईयर में ये कर रहे हैं और इसी तरह हमेशा के लिए आगे आगे से आगे हमारा बढ़ते चलेगा और हम लोग को ये करेगा सही दिल से तर या होत्या शहरातील महत्वाच्या ठळक घडामोडी अशाच काही नवनवीन घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या चॅनलला लाईक शेअर सबस्क्राईब करा आणि बे लायकन दाबायला विसरू नका आमचे ध्येय आम्ही तुमच्या सोबत तर पुन्हा भेटूया याच ठिकाणी याचोळी तोपर्यंत धन्यवाद